एक फोन का बैटरी अगर इसे आग में डाल देंगे तो क्या होगा। और इसमें साफ साफ लिखा है कि इसमें लिथियम है। एक थाली को लेकर पेट्रोल डाल देंगे, अब एक माचिस की मदद से जला लेंगे और एक प्लास की मदद से बैटरी को अच्छे से कुछ इस तरफ पकड़ के आग में डाल देंगे। लेकिन उससे पर अगर आपको भी ऐसा एक्सपेरिमेंट वीडियो देखना पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करके प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में #एक्सपेरिमेंट जरूर लिख दीजिए। बहुत अच्छे से जला के आप प्लास की मदद से अंदर वाले पार्ट को निकाल लेंगे। सबसे पहले इसमें से एक किट निकला जिससे कि फोन में विद्युत प्राप्त होता है। गाइस जैसे हमने बैटरी को फोड़ा तो उसमें सच में एल्युमिनियम प्लस एल्युमिनियम फॉइल था, जो कि आप लोग भी इसे देख सकते हैं और इजीली घर में ट्रैक कर सकते हैं।